ये हमारे पेशेंट है, अमेरिका से ट्रीटमेंट लेने के लिए आए हैं। तो इन्होंने कुछ अच्छी बातें कही हैं कि जैसे हम वीडियोस डालते हैं, बहुत से लोग सोचते हैं कि सर आपने ये हायर कर रखा है या पेड प्रमोशन, तो उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे आप? मैं यही कहना चाहूंगी क्योंकि बहुत सारे लोग, क्योंकि आजकल मतलब सोशल मीडिया में इतना फेक वीडियोस डालते हैं पैसा देके, ताकि हमारा काम अच्छा चले, हमारा बिजनेस अच्छा हो, हमारा इनकम ज्यादा हो। लेकिन दिस वन इज नॉट एट ऑल फेक, दिस वन इज 100% 200% रियल। क्योंकि मैं इस पे कर रहा हूँ, मेरे को यहाँ किसी ने कुछ नहीं बोला आप ऐसा बोल दो, मैं आपका ट्रीटमेंट फ्री कराऊंगा, ऐसा किसी ने कुछ नहीं बोला। दिस इज द रियल ट्रूथ। तो आप लोगों को भरोसा करना है। एंड डॉक्टर सर्वानी, ही रॉक्स। थैंक यू मैम। और आपने इतना अच्छा रिव्यू दिया, प्लस और इनकी बहुत अच्छा रिजल्ट आया, तो आप बहुत यस डेफिनेटली। अगर आज फर्स्ट टाइम में भी कोई रिजल्ट नहीं आता तब भी वी वुड बी मोर पॉजिटिव एंड मोटिवेटेड। ऐसा नहीं, बिकॉज़ वी बीइंग अ नर्सिंग प्रोफेशनल विल डेफिनेटली ट्रीटमेंट पैकेज इज वैलिड थ्रू 6 मंथ। क्योंकि देखिए अब ऐसा क्या होता है कि फर्स्ट डे में हम जादू नहीं कर सकते। मैंने आपसे यस यू हैव सेड मी एंड एब्सोल्युटली आई एग्री विद दैट। यस फर्स्ट डे मैंने आपसे बोला Yes. कि मैं आई एम नॉट अ मैजिशियन। यस ट्रू एंड आई एग्री विद दैट। जी जी, तो आप हमारे पास ट्रस्ट करिए। Yes. एक बार नहीं होता तो सेकंड बार दिखाइए। Yes. ऐसी नहीं है बॉडी की रिलीफ नहीं मिलेगा। हम ट्रीटमेंट चेंज भी करते हैं, जैसे कि अगर इससे नहीं आराम मिला तो दूसरे तरीके से देंगे, Yes. दूसरे तरीके से नहीं आराम मिला तो थर्ड तरीका इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आपको हम रिलीफ करके देंगे। यस अगर किसी को नहीं मिल पा रहा है तो वो बॉडी में ज्यादा प्रॉब्लम है या फिर कुछ ऐसे ही कर्म होते हैं जो फिर नहीं हो पाते। Yes, ठीक है ना, तो आप absolutely. इजीली हमारे पास आए और आप Yes. उसको भरोसे से आए। Yes. पहली चीज ये है। Yes. क्योंकि अगर आप ऐसी चीज सोचते रहेंगे या डाउटफुल रहेंगे तो आप भी ठीक नहीं हो पाएंगे। Yes. तो आप किसी भी दिन आ सकते हैं, फ्राइडे छोड़कर हमारे पास। थैंक यू थैंक यू।